फिर अंकुरित चने और अंकुरित मूंग की दाल हरे वाली, दो चीजें रोज खाई जाएं सुबह सुबह। उसमें थोड़ा सा सैलेड काट लो, खीरा हो गया, टमाटर हो गया, मूली होगी, गाजर होगी, ये ऐसे चुकंदर भी, ये सारी छोटी छोटी सब्जियां हैं, उनके इतने इतने छोटे छोटे पीस काट के उसके अंदर मिक्स कर लो और उसमें थोड़ा सा ये स्प्राउट मिक्स कर लो। इसको डेली खाओ सुबह। आप समझो कि नाश्ता यही करना है सुबह सुबह, तो आप देखेंगे कमाल का चिक्स चुक्स, क्या आपके लिप्स भी पूरे गुलाबी हो जाएंगे। जहाँ भी आप जाओगे अलग नजर आओगे दुनिया में।